गाइस, आप देख सकते हैं मेरे पास ये माउस है, क्वांटम का माउस है। मैंने आज ही अमेज़न से ये आया है मेरे पास। तो आज मैं इस माउस की अनबॉक्सिंग करूंगा। आप जैसा कि देख सकते हैं ये माउस मेरे पास Amazon.in की तरफ से आया है और यहाँ यहाँ पे थोड़ा इनका पेपर वर्क है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपना सीज़र ले लेता हूँ, फिर मैं इसको यहाँ से अनबॉक्सिंग करना इसका शुरू करता हूँ। तो दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हैं मैं इसे ये अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। बहुत ही मुश्किल से इनकी पैकिंग दोस्तों बहुत ही अच्छी होती है। अब जैसा कि हम देख सकते हैं इसको हम लोग रखते हैं साइड में। ये हमारा वेस्ट प्रोडक्ट है, इसको हम साइड में रखते हैं। और यहाँ पे देखते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अमेज़ॉन की तरफ से आया है, अमेज़ॉन लिखा हुआ है। और इसके पीछे में मुझे इन्होंने एक रिसिप्ट दिया है ये अमेज़ॉन का। इसको साइड में रखते हैं और आते हैं हम अपने मेन प्रोडक्ट पे। तो आप चलिए इसको हम खोलते हैं। अमेज़न जो है ये बहुत ही अच्छा मतलब कि पैकिंग देता है अपने कस्टमर्स को। आप देखिए इन्होंने कितना अच्छा पैकेजिंग दिया है हमें, मतलब कि कुछ हार्म ना पहुँचे इनके प्रोडक्ट को, ऐसा ये पैकेजिंग रखते हैं अपना। वैसे ये काम मेरे को दोस्तों करने में बड़ा मज़ा आ रहा है, अभी खोलने में मज़ा आ रहा है। ऐसा नहीं है कि आप बोर फील करेंगे। ये देखिए दोस्तों हमारा ये वेस्ट, ये हम इधर रखते हैं। हम आते हैं हम अपने मेन प्रोडक्ट माउस पे। आप देख सकते हैं ये हमारा क्वांटम का QHMPL ग्रुप का ये माउस है, USB माउस है। और इसके बाद हम इधर देखते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन जो है, ये एप्लीकेबल डेस्कटॉप और नोटबुक दोनों में चल सकता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 3 बटन्स है और एक स्क्रॉल व्हील है। जैसा कि आप जानते हैं स्क्रॉल व्हील क्या होता है। इसके बाद इसका रेजोल्यूशन 1200 DPI है। अवेलेबल USB है। फीचर्स इसके दोस्तों मैं आपको जैसे बताना चाहूँगा, इसमें एडवांस्ड ऑप्टिकल माउस है, पावरफुल माउस सेंसर है और ये लाइट सेंसर ऑप्टिकल और ये सब है। अब मैं इसका जो प्राइस है दोस्तों आप देख सकते हैं 295 रुपीज़ इसका प्राइस है दोस्तों। मेड इन चाइना है, हर प्रोडक्ट चाइना में ही बनता है। तो चलिए हम इसका शुरू करते हैं, इसको खोलते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा माउस है अंदर में, ये है हमारा माउस। हम जैसा कि देख सकते हैं ये हमारा बॉक्स है, इसको हम साइड में रखते हैं इससे। और ये हमारा माउस, ये भी हमारा वेस्ट प्रोडक्ट है। ये हमारा माउस है, आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसको भी दोस्तों हमने ये काट के हटा दिया है। ये हमारा USB जो वायर है ये बहुत ही काफ़ी बड़ा वायर है। इसके बाद ये हमारा माउस हो गया। आप देख सकते हैं पीछे ये लिखा हुआ है कि मेड इन चाइना ऑप्टिकल माउस। यहाँ पे सेंसर्स लगे हुए हैं थोड़े। इसके बाद यहाँ पे आपको लेफ़्ट क्लिक बटन मिल जाता है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक बटन मिल जाता है। इसको यहाँ पे आपको स्क्रॉल व्हील मिल जाता है, जैसा कि आपको मैंने बताया था दोस्तों। बोलना जैसा कि हमारा लैपटॉप पहले देखिए। हेलो दोस्तों, अब मैं अपने माउस को आपको कंप्यूटर में फिट करके दिखाऊंगा। ये मेरा लैपटॉप है HP का, इसमें आपको फिट करके दिखाऊंगा कि ये माउस चल रहा है कि नहीं। और सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपका जो ये USB कनेक्टर होता है, इसको ये जो USB है कनेक्टर है, आप इसको अपने USB पोर्ट में लगा सकते हैं। तो इसको आप देख सकते हैं किसी भी साइड में इसको ऐसे लगा देना है। इसके बाद में भी देखिए दोस्तों मेरे पास माउस पैड तो है नहीं, अभी मैंने ख़रीदा नहीं है। आज मैं ऑर्डर कर दूंगा अमेज़ॉन पे, वो भी मैंने फिर, तो इसीलिए मेरे को कॉपी पे ये लगा के इस्तेमाल करना पड़ रहा है। इसके नीचे जो ये सेंसर है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक रेड कलर की लाइट आपको जलती हुई दिखेगी, जिससे कि आपको पता लगता है कि ये कॉपी को सेंस करके तब ये हिलता है। अब चलिए अब देखते हैं ये काम। ये देखिए दोस्तों जैसे मैं हिला रहा हूँ ये वहाँ पर ऐसे ही हिल रहा है। और जैसे मैं ये विंडो खोलता हूँ तो हमारा ये विंडो खुला। इसके बाद जैसे मैं कुछ भी खोलूँगा इसमें, पावर ऑल ऐप्स को खोलता हूँ
इसके बाद ये ऑल एप्स खुल रहे हैं। ये देखिए हमारा स्क्रॉल की, जैसे कि ये स्क्रॉल व्हील है, ये मैंने आपको दिखाया, ये काम कर रहा है, बिल्कुल एकदम मस्त काम कर रहा है। ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा काम कर रहा है हमारा, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा है ये लैपटॉप। ओके, इसके बाद हम इसको बैक करते हैं। आप देखिए जैसे मैं आपको, आप विंडो ये कुछ भी आप जैसे कि थैंक यू गाइज मेरा ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू गाइज, थैंक यू सो मच।